अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। सर कैसे हैं, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह जी रब्बिल सर आलमीन। अपना तारुफ कराएं। जी मेरा नाम अल्लामा ख्वाजा मोहम्मद जुनैद सिराजी है और मैं दुनियापुर का रहने वाला हूँ। और आज हम बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ बहुत अच्छा तावन हुआ है और जैसे हमने चाहा वैसे हमें बकरे मिले हैं और रेट भी हमारी मर्ज़ी का, चीज़ें भी हमारी मर्ज़ी की। और इस गोट फार्म पे मैं तो ये पैगाम दूंगा दोस्तों को, जो भी आना चाहे, नए से नया बंदा भी यहाँ आकर अपनी ख़रीद फरोख्त कर सकता है। माशाल्लाह यहाँ इस एरिया में डेरे गाजी खां में बिस्मिल्लाह गोट फार्म है और इस एरिया में बहुत ज़्यादा बकरे हैं। जिस रेंज के भी दोस्त बकरा लेना चाहे वो ले सकता है। अब हमने यहाँ जो ख़रीदे हैं अल्हम्दुलिल्लाह 40 हमने एक ख़रीदे हैं, 7 हमने एक ख़रीदे हैं और 9 हमने एक ख़रीदे हैं और हमने अपनी मंशा के मुताबिक ही ख़रीदे हैं। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह जो आपने तावन किया है हम इससे मुतमईन हैं। अल्लाह के हुक्म से जैसे नाम रखा हुआ है बिस्मिल्लाह, अल्लाह इसमें और मज़ीद बरकत अता फरमाए और आपकी ख़रीद फ़रोख्त में अल्लाह आपकी रोज़ी में भी खैर बरकत अता फरमाए और जिन दोस्तों ने ये ख़रीदे अल्लाह उनके कारोबार में, रिज़्क में, भाग में खैर बरकत अता फरमाए। आमीन। अच्छा सर, आपने हमारे पास कितना जानवर देखे थे? जानवर माशाल्लाह आपके पास बहुत बेशुमार हैं। मंडी में आपने हमें ख़रीद फ़रोख्त कराई और यहाँ इलाके में जो आपके गोट फार्म बने हुए हैं यहाँ पर भी आपने ख़रीद फ़रोख्त कराई। अल्हम्दुलिल्लाह हम आपसे मुतमईन हैं। अच्छा ये आप ये बताओ, हमारे पास सिर्फ बकरे थे, कोई और भी नस्लें के और भी चीज़ें और थी? भी आपके पास माशाल्लाह नस्ल के बकरे यहाँ खड़े हैं और बकरियाँ भी मौजूद हैं। जिस तरह की डिमांड करे, यानी कि कलर वाले बकरे भी मिल सकते हैं, यहाँ डब्बे भी मिल सकते हैं। और ये राजनपुरी बकरा जो है ये खसूसन तौर पर यहाँ तैयार किया जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने भी आने वाले दोस्त हैं यहाँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर तशरीफ़ लाएँ और ये तावन भी आपका अच्छा है और ख़रीद फरोख्त भी आप अच्छी करते हैं। अल्लाह आपको जज़ा खैर अता फरमाए। या ये आपकी मर्ज़ी के बकरे थे? बिल्कुल हमारी बकरे, बिल्कुल। अच्छा तो ठीक हो गया, लेकिन कोई और दोस्त आना चाहे तो उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं? मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर कोई बंदा बकरे पालना चाहता है तो अगर मेरा नंबर क्या है तो मैं उनको दे देता हूँ। हम उनकी मुशावरत से बकरे भी उनको तैयार करवाएंगे, फ़ोन पर ही बताते रहेंगे भी ऐसा करें। और मेरा पैगाम यही है कि वो बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आकर यहाँ की ख़रीद फरोख्त करें अपने। माशाल्लाह सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके जनाब। माशाल्लाह ये हमारे दोस्त आए हुए हैं और इन्होंने बकरे ख़रीदे हैं हमसे और 2022 की कुर्बानी के लिए, और इनके साथ बात करेंगे, आपकी बात करवाएंगे और इनसे पूछते हैं कौन से जानवर लिए हैं, कितना लिए हैं और कौन से फार्म पे आए हैं, किस जगह पे हैं। ये सारा कुछ इसी वीडियो में होगा और वीडियो एंजॉय देखने इंशाल्लाह बहुत ही मज़ा आएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। सर कैसे हैं, खैरियत है? अल्लाह का शुक्र है, एहसान है माशाल्लाह। सर सबसे पहले अपना तारुफ कराएं। मेरा नाम मोहम्मद नईम है, मैं दुनियापुर लोधना का रहने वाला हूँ जी। मैं इधर अगले साल की कुर्बानी के लिए जानवर ख़रीदने के लिए आया था। राजनपुरी बकरे मैंने 40 बकरे ख़रीदे हैं और एक बकरी ख़रीदी है। माशाल्लाह बड़ा अच्छा तावन किया है, भाइयों ने बड़ी खिदमत की है, बड़ी मेहनत के साथ हमें इन्होंने जानवर ख़रीद कर दिए हैं, बड़े अच्छे जानवर खरीद कर दिए हैं। अच्छा सर, आप मुझे ये बताएं आप किस फार्म से लिए हैं जानवर? मैंने ये बिस्मिल्लाह गोट फार्म से लिए हैं, भाई रियाज साहब, भाई यूसुफ साहब के फार्म से। ठीक है सर। अच्छा सर, ये आप ये बताएं इधर कोई मसला मिसाल कोई परेशानी हुई है? खुल के बात करनी है आपने। इन्होंने जैसे कोई चीज़ अपनी ख़रीदता है ना, इतनी इखलास के साथ इन्होंने हमारे साथ तावन किया है, हमारे साथ जद्दोजहद करके, मुशक्क़त करके इन्होंने हमें जान खरीद कर दिए हैं इखलास के साथ। अच्छा, रेट अपनी मर्ज़ी का था या हमारी मर्ज़ी का था? नहीं, रेट हमने जैसे हमने चाहा वैसे उसी रेट में। चीज़ भी आपकी मर्ज़ी की थी? चीज़ भी हमारी मर्ज़ी की थी और रेट भी हमारी मर्ज़ी का मैं लेकर। अच्छा, जैसे हमने चाहा। माशाल्लाह। अच्छा, कोई और दोस्त को क्या मैसेज देना चाहते हैं, कोई और दोस्त आना चाहे तो? अर्ज़ करेंगे माशाल्लाह बिस्मिल्लाह गोट फार्म का जो यानी कि उनका तावन है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत इखलास वाले लोग हैं। सही है। अगर कोई आपका ख़ास की दोस्त है उनको मैसेज देना चाहते हैं? इंशाल्लाह हम यही पैगाम देंगे कि जिनको ये बकरे चाहिए राजनपुरी नस्ल के, तो इंशाल्लाह ये कर देंगे इंशाल्लाह अच्छे रेट पर। हमारे पास राजनपुरी बकरे थे और इससे अलावा भी जानवर हैं? और भी जानवर हैं माशाल्लाह। अच्छा चलो ठीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर अपना तारुफ कराएं। मेरा नाम अल्लाह बधाइशा है, मैं दुनियाभर से आया हूँ। आपकी बड़ी मोहब्बत है हमारे साथ, सारा दिन बकरे खरीद कर आए नहीं और हम अपनी मर्ज़ी के साथ जो मुल्क है उस मुल्क पर भी हमें मिले हैं। आपकी बड़ी मेहरबानी है, आप सारे दिन हमारे पास रहे। सर आपने बकरे कितने लिए हैं? हमने बकरे 7 लिए हैं। 7 बकरे लिए हैं। कैसे मिले आपको? बिल्कुल बेहतरीन रेट पर मिले हैं, सही रेट पर मिले। अच्छे मिले, आपकी पसंद, आपकी फरमाइश के बकरे थे? जी जी हाँ। अच्छा, हमारे पास कितना बकरे थे, आपने कितना देखे हैं?
हाँ, बहुत बकरे थे, हमने देखे हैं जिनके। आपने लिए कितनी हैं? जी, 7 लिए। हाँ 7 लिए आपने। 7 बकरे लिए हैं। अच्छा, आपकी फरमाइश के आपकी पसंद के बकरे थे? जी जी। कोई हमारी कोई खोल के बात करना है, कोई नहीं, मुश्किल नहीं। मसाइल तो नहीं होया? कोई मुश्किल मसला नहीं है, आपकी मेहरबानी हमारे साथ सारा दिन अच्छा, कोई और दोस्त आना चाहे तो आप उनको क्या पैगाम देना चाहते आप हैं? कहेंगे ये बड़े अच्छे फार्म वाले हैं, इनके पास जाइए, हम तुम्हारे को बकरे लेके देंगे। कौन सा फार्म पे? बिस्मिल्लाह फार्म पर। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर। हाँ। ठीक हो गया। अच्छा, माशाल्लाह। और